rain related words की पहला word rain and rainfall होना तो बनता है इन दोनों का हिंदी में meaning होता है वर्षा लेकिन इन दोनों में basic कुछ differences हैं वही हम लोग समझेंगे rain से sentence जो है it is raining बहुत simple सा है दूसरा sentence rainfall से है की heavy rainfall is causing flood in the northeast India तो अब लोग फरक क्या समझें rain मतलब general sense में की बारिश हो रहा है और rainfall मतलब अगर कहीं पे कितना पानी बरस रहा है वो होता है rainfall Our next word is shower जिसका हिंदी में meaning होता है बहुचार sentence क्या हो सकता है after a long day of sweating we were rescued by a shower of rain मतलब इतनी गर्मी में जुलसने के बाद एक बॉचार ने हमें rescue किया Our next word is drizzle मतलब होता है light rain हिंदी में कह सकते है बूंदा बांदी होना English में sentence क्या होगा? It's not raining too hard, it's just drizzling out मतलब ज्यादा बारिश तो नहीं हो रहा है बस थोड़ा बहुत इधर उदर बूंद गिर रहा है Our next word is pelt down मतलब होता है to rain heavily हिंदी में कह सकते है मुसलाधार बारिश होना Sentence क्या हो सकता है? It absolutely pelted down all the day long मतलब पूरा दिन बहुत जादा बारिश हुआ Our next word is torrential rain or downpour मतलब है बहुत तेज बारिश लेकिन थोड़ी समय के लिए Sentence क्या होगा? The sudden downpour made the drains and gutters full मतलब थोड़ी देर की ये बारिश ने जो drains and gutters है उनको पूरी तरीके से भर दिया Next word is rainstorm हिंदी में मीनिंग होता है आंधी Sentence क्या हो सकता है? There is a chance of rainstorm today मतलब आज आंधी होने की chances है Next word is a very common word Word है thunder हिंदी में मीनिं होता है बिजली गरजना Sentence क्या हो सकता है? I heard a thunder in the distance मतलब दूर से मुझे बिजली गरजने की आवास आई Our next word is thunderstorm हिंदी में मीनिं होता है आंधी तूफान Sentence क्या होगा? She was outside when thunderstorm began मतलब वो बाहर थी जब आंधी तूफान शुरू हुआ Our next word is lightning हिंदी में मीनिं होता है अकाशिय बिजली Sentence क्या लिख सकते है? Lightning hit that tower Next word है get wet मतलब है भीग जाना Sentence कैसे लिख सकते है? You get wet in the rain मतलब तूम बारिश में भीग गए Next जो हमारे word है वो है get drenched मतलब क्या है? To wet thoroughly हिंदी में क्या हो गया? पूरी तरह से भीग जाना Sentence कैसे लिख सकते है? We got completely drenched by the rain मतलब हम लोग बारिश में पूरी तरीके से भीग गए तो यहाँ पे आपको दो words मिले एक है get wet दूसरा है get drenched दोनों एक दूसरे से इस तरीके से अलग है कि gateway मतलब थोड़ा सा भीगना और get drenched मतलब पूरी तरीके से भीग जाना Our next word is water locked Hindi में होता है जल भड़ा Sentence क्या होगा? The roads were water locked by the torrential rain मतलब जो roads है वो एकदम पानी से भर चुका है यह torrential rain की वज़े से Our next word is puddle Hindi में मिनिंग होता है बारिश के पानी से भरे छोटे गढठे Sentence is there were a lot of puddles after heavy rain मतलब बहुत सारा बर साथ की बाद आपको बहुत सारे puddles दिख जाता है Our next word is to rain on and off मतलब है थोड़ी बारिश होना, रुख जाना, फिर होना Sentence क्या है? It has been raining on and off the whole day मतलब आप लोग समझ चुके हों कि पूरा दिन थोड़ा सा बारिश हुआ, फिर बंद हुआ, फिर बारिश हुआ Next word is flood मतलब होता है बार आप सभी को पता ही है Sentence कैसे लिख सकते हैं वही देख लेते हैं Asam is facing heavy flood right now वैसे एक current effect की बात है, अभी सच में आसाम में बहुत बड़ा flood आया हुआ है Next word is deluge Meaning होता है severe flood Hindi में बार बोल सकते हैं Meaning क्या होगा sentence में? It was the worst deluge in the history of Japan तो मतलब आप बार को flood, deluge इस दोनों तरीकों से लिख सकते हो Next word is overcast Meaning है हिंदी में mega chan Sentence आप लोग बहुत असान सा लिख सकते हो जैसे कि the sky is overcast मतलब क्या हुआ कि आसमान पुड़ा मेग से ठका हुआ है Next word is sleep Hindi में ओली के साथ वर्षा Sentence क्या हो सकता है It was slitting so hard that we had to postpone our journey मतलब इतना ज्यादा बारिश हो रहा था बर्फ के साथ कि हमने हमारी journey को postpone कर दिया Next word is hail storm Meaning क्या है हिंदी में? ओली का तुफान Sentence कैसे लिख सकते हैं? Last year a hail storm damaged the village nearby our city मतलब एक ओले के तुफान ने हमारे बगल वाले गाउं को पूरा तहस्नाइस कर दिया कर दो